एवरीवन, वेलकम टू हाउसी बाउजी। आज हम बनाएंगे आइसक्रीम। जी हाँ, आज हम बनाएंगे वेनिला आइसक्रीम अपने वॉशिंग मशीन में। आई नो इट साउंड्स क्रेजी, लेकिन ये सच है। आपका वॉशिंग मशीन आइसक्रीम बना सकता है। सो लेट्स बिगिन नाउ। इसके लिए आपको पहले चाहिए फुल क्रीम मिल्क आधा लीटर, डालिए 3 बड़े चम्मच चीनी, फिर हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम, फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा वेनिला एसेंस। ये देखिए बॉटल, ये मार्केट में अवेलेबल है। थोड़ा सा, फिर इस मिक्सर को अच्छे से स्टर कीजिए। स्टर अच्छी तरह से स्टर हो गया है। अब हम इसको डालेंगे इस तरह की सिल्वर कलर की पाउच में। ओके, अब हमने इस पूरे मिक्सचर को इस सिल्वर बैग में डाल दिया है। अब हम इसको टाई करेंगे रबर बैंड के साथ। अब हमने इस मिक्सचर को पैक कर दिया है। अब हम लेंगे दूसरी सिल्वर पॉलीथीन और अब हम उसमें डालेंगे रॉक सॉल्ट और आइस। तो डालिए इसमें रॉक सॉल्ट, डालिए ढेर सारा आइस, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। आइस ढेर सारा होना चाहिए। और फिर ऊपर से और थोड़ा रॉक सॉल्ट डालिए। और फिर पहली पॉलीथीन बैग को इस बैग में पैक कर दीजिए। और फिर ऊपर से और आइस डालिए। ओके, अब हम इस बैग को भी पैक करेंगे। ये गीला कॉटन कपड़ा, उसको पूरे ठंडे पानी के साथ भिगोएं इस कपड़े को, और उसमें डालिए सिल्वर कलर की पॉलीथीन बैग और इस कपड़े को ढक के पैक कर दीजिए। नाउ गेट रेडी फॉर द मेन थिंग। इस पैकिंग को पूरे डालिए अपने वॉशिंग मशीन ड्रम में और कनेक्ट कीजिए अपने वॉशिंग मशीन को स्पिन सिस्टम पे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम अपनी मशीन को बंद कर देते हैं। हम अपनी आइसक्रीम को निकालेंगे बाहर। एंड नाउ योर आइसक्रीम इज रेडी। आई होप सो। अब हमारी आइसक्रीम रेडी हो चुकी है। कैन यू सी दैट? ओके, अब हम इसको सर्व करेंगे बोल में। सी, इट्स सो रिच। आई होप कि ये टेस्टी रहे स्वीटनेस में। ओके, अब हमारी आइसक्रीम रेडी है और अब हम इसको डेकोरेट करेंगे चॉकलेट के साथ। ओके, इट लुक्स यम्मी। मैं इसको ज़रूर ट्राई करूंगी। प्लीज़ इसको अपने घर पे ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल ऑन YouTube and do like us on Facebook. Till then, bye.